गाइस, दो ऐसे महान बेवकूफ़ जो अपनी बेवकूफ़ी की वजह से मारे गए। मार्च 2022 को एक रशियन सोल्जर को मैकबुक मिलती है। यूक्रेन के वार के दौरान वो अपना 1000 आईक्यू का दिमाग लगाता है और अपना सेफ्टी बुलेट प्रूफ जैकेट उतार देता है और वो आईपैड अपने पास रख लेता है। लेकिन उस बेवकूफ़ को ये पता नहीं है कि ये बुलेट को नहीं रोक सकता। इसी बेवकूफ़ी की वजह से उसने अपनी जान गंवा बैठी। नंबर 2, एक और महान बेवकूफ़ जो अपनी बेवकूफ़ी की वजह से मारा गया। जब पुलिस ने इसकी बॉडी को देखा तो पुलिस के भी होश उड़ गए। पहले तो उन्होंने सोचा कि ये सुसाइड केस है, लेकिन अगर सुसाइड करना ही था तो गार्डन में क्यों की बंद कमरे में भी वो सुसाइड कर सकता था। लेकिन बाद में चला कि ये बेवकूफ़ मोहतरमा गैसोलीन लेकर चींटियों को जलाने चली थी और नशे से सिगरेट पी रही थी। जब ये चींटियों के पास पहुंची तो इसका पैर फिसल गया और एक चिंगारी गैसोलीन पर जा गिरी, जिसकी वजह से इस बेवकूफ़ महान औरत का वजूद जल गया। ऐसे महान लोग देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।